हेलो फ्रेंड्स, इस टाइम मैं ड्राइव कर रहा हूँ, अपने घर की तरफ मैं जा रहा हूँ और मैं हूँ लैंकास्टर पेंसिल्वेनिया में। और आज 16 दिसंबर है, 16 दिसंबर 2020 और दोपहर के 1:45 हो रहे हैं। तकरीबन 11:30 बजे के करीब स्नो शुरू हुई थी और आज सारा दिन स्नो होगी। और गाड़ियाँ देखें कैसे स्लो जा रही हैं, क्योंकि सड़क जो है वो इस टाइम उसकी कंडीशन ऐसी ही है कि गाड़ी स्लिप हो सकती है, स्किड कर सकती है। और कई गाड़ियाँ इसमें से ड्राइव होंगी, इस टाइम 28 Fahrenheit टेम्परेचर है। सारा दिन ये बर्फ़बारी जो है वो सारा दिन होती रहेगी। रात को कुछ बहुत ज़्यादा तेज़ हो जाएगी और कुछ रात में तकरीबन 8-9 बजे के करीब इससे भी तेज़ होगी और एक्सपेक्टेड है तकरीबन 1 फुट से ज़्यादा। और रात भी होगी बारिश, स्नो जो है वो रात भी होती रहेगी। बारिश का कोई इम्कान नहीं है, शुरू हुई है, सारा दिन चलेगी। बहुत ज़्यादा सड़कें ख़राब होंगी और खूबसूरत भी लगता है बर्फ़ पड़ती है जब ऐसे, जब ट्रीज़ हैं, पत्ते झड़ गए हैं, तो ड्राइव अच्छी भी लगती है बट थोड़ा डेंजरस भी होता है। फ्रेंड्स, ये जो अब इस टाइम जो रोड की कंडीशन है, अगर आप देख सकते हैं तो ये इस टाइम बहुत ही गंदी हालत है इस रोड की, कि इस हालत में गाड़ी आसानी से स्किड कर सकती है। गलती से अगर छोटी सी कोई गलती की जाए, गलत ब्रेक लगाई जाए, स्पीडिंग की जाए, बिकॉज़ अभी मैं गाड़ी रोकने की कोशिश कर रहा हूँ तो मेरी गाड़ी भी झूल रही है, इधर उधर जा रही है। हालांकि मेरी गाड़ी ऑल व्हील ड्राइव है, लेकिन फिर भी हो रहा है। तो ऐसी जब रोड रफ़ हालत हुई होती है, लाइक जिस तरह से ये अगर रोड लाइट खुल गई है तो लाइक ये बहुत इस टाइम रफ़ कंडीशन है और इसी टाइम एक्सीडेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं। बिकॉज़ बहुत सारे इसमें से ड्राइवर्स ऐसे भी हैं जो पहली दफ़ा ड्राइव कर रहे हैं और स्नो पे, तो कुछ ड्राइवर्स ऐसे हैं जो दूसरी दफ़ा कर रहे होंगे, कुछ ऐसे हैं जो करते रहते हैं ड्राइव, तो उनका एक्सपीरियंस है। लेकिन कुछ जो नए ड्राइवर्स हैं उनको आइडिया नहीं होता, वो आम जैसे रूटीन में ड्राइव कर रहे होते हैं उसी तरह ड्राइव करने लग जाते हैं और रोड रफ़ हुई होती है और उनको अंदाज़ा नहीं होता, तो वो ब्रेक लगाते हैं उसी हिसाब से और गाड़ी रुकती नहीं है, स्किड करती है। और ऑल व्हील ड्राइव भी हो तो भी जो है वो होता है। अभी सॉल्ट सड़कों पर नहीं फेंका गया, सड़कें साफ़ नहीं हुई, अभी स्टार्ट हुई है, अभी थोड़ी देर तक स्टार्ट होगा। सड़क जो है अभी जब तक कुछ तो अभी गाड़ियाँ चल रही हैं उसी से साफ़ हो रही है, लेकिन कुछ थोड़ी देर के बाद इस पे सॉल्ट फेंकेंगे, इसको क्लीन करेंगे रोड को, तो बिकॉज़ इस तरह तो यहाँ छोड़ नहीं सकते, क्योंकि अगर यहाँ पर इस
तरह सड़क छोड़ दिया तो इतनी ज़्यादा स्नो हो जाएगी तो गाड़ियाँ चल नहीं सकेंगी, एक्सीडेंट्स होंगे। और वो यहाँ पर ये चीज़ बर्दाश्त नहीं हो सकती कि एक्सीडेंट्स हों, गाड़ियाँ चलेंगी। तो अभी थोड़ा सा यहाँ पे रोड जो है थोड़ा स्लोप सा है, और उधर आगे जाके फिर थोड़ा अप होगा। तो मैं बस ड्राइव कर रहा हूँ 25 माइल्स 25-30 माइल्स पे, ज़्यादा स्पीड कर नहीं सकते और स्लो भी ज़्यादा नहीं गाड़ी चला सकते, गाड़ियाँ पीछे आ रही हैं। तो बट ये कि बड़ी केयरफुली जो है मैं ड्राइव कर रहा हूँ, और साथ साथ मैं वीडियो भी बना रहा हूँ ताकि अपने मैं फ्रेंड्स को दिखा सकूँ कि कैसा वेदर है, स्नो में ड्राइव करनी है वो कैसे आप ड्राइव कर सकते हैं। ब्रिज आ गया है। इस टाइम शाम के 4 बज रहे हैं और स्नो बहुत तेज़ हो चुकी है। और इसी तरह बढ़ती जाएगी। तकरीबन 11:30-12 बजे से शुरू हुई है स्नो और इस टाइम 4 बज रहे हैं। बहुत तेज़ हो गई है।
गाड़ी तो बिल्कुल ही छूट गई है इसमें। और ये सड़क पे कॉप जा रहा है, ये गाड़ी गुजरी पुलिस की, पुलिस अपनी ड्यूटी दे रही है, कोई एक्सीडेंट ना हो। और ये कम्युनिटी में ट्रक एंटर हो चुका है और अब ये देखें सारी कम्युनिटी को। आई थिंक अभी ये शायद शुरू होने लगा साफ करने। अभी हम थोड़ी देर के बाद फिर से वीडियो बनाएंगे और फिर उसमें आपको दिखाएंगे कि कैसे ये सारी जगह अभी स्नो है। और अभी थोड़ी देर के बाद जब साफ़ करेगा तो ये रोड कैसे साफ़ हो जाएगा।